डेयरी फार्मिंग में इस्तेमाल की जाने वाली 3 सबसे कमाल की मशीनें। ये मशीनें घंटों के काम को कुछ ही सेकंडों में कर देती है। चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर है मिल्किंग रोबोट मशीन। ये मशीन अकेले ही बिना किसी इंसान की मदद से हजारों गायों का दूध निकाल देती है। सबसे पहले ये मशीन एक गाय को चारों तरफ से पकड़ लेती है, फिर वाइब्रेट होती हुई एक रिंग को थनों के आसपास घुमाया जाता है और फिर मशीन में लगे 4 पंप अपने आप ही थनों को पकड़ लेते हैं और दूध निकालना शुरू कर देते हैं। दूसरे नंबर पर है डेयरी फीडिंग मशीन। ये मशीन हजारों गायों को कुछ ही सेकंडों में चारा डाल देती है और फीड कटिंग मशीन से चारे को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया जाता है। तीसरे नंबर पर है डंग स्क्रैपर मशीन। ये फार्म से गोबर को बाहर निकालने का काम करती है, जिसको फ्लोर पर लगाने की कीमत 3 से 4 लाख रुपए तक आती है।